Hey guys, welcome back to our channel. तो आज हल बारीपदा Day-2 अब आज हम जाउछु कोडे आज आम जाऊँ देवकुंड सीताकुंड देन जदी टाइम होबो लुलुंग एंड बाल्डिया तो देखा जाओ हमें केते बाटा एक्सप्लोर कर पारछो केते टाइम लागुछ या स्टे ट्यून्ड Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. तो गाइज ये मुझे आपको देखे नौ आ 46 मिनिट्स अच्छी देवकुंड रे पहुँचापी आउ एबे जाए तो रास्ता बहुत ही बढ़िया थिला सो से पछरे बसिक नेचर को एंजॉय करूली जना नहीं आगु को रास्ता केमी कौन आम तो रास्ता जना नहीं तो मुझे पछरे बसिक मैप देखिकी आम डायरेक्शन देखी देखी जाऊँ देखा जाऊ आम ठीक रास्तार पहुँचुचु ना नहीं जेहेतु आम आर्ली बाहरी थिलु तो से आम ऑन टाइम एबे जाए अच्छु तो चलतु आग को देखा आम टाइम रे पहुँची पारचु ना नहीं लेट्स गो ये आमको राइड जाक पड़ो देखो ये लिखाई देवकुंड 21 किलोमीटर मत लगुच ये कच्चा रास्ता आसो गाँ रास्ता देखा जाऊ कौन केमती रोचे एबे जाए तो पूरा मस्त रोड थिला देवकुंड लेट्स गो गाइस ग्रीन आई थिंक यहाँ गाँ रोडटा ना कि जंगल भितर हाँ जंगल भितर को तो आम नेक्स्ट नहीं जाई परिबानी सॉरी फॉर दैट यस तो भी गाँ रोड हिसाब रे भी रोड बहुत भल अछि Pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. यही पट रोड देवकुंड ना आगे आउ ये गाँटा ना कौन बुंदागड़ी अच्छा हो ठीक है थैंक यू Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. गाइस देवकुंड जीवार रोड देखु जंते ना केते सुंदर आ केते ग्रीनरी रे परिपूर्ण ए सब माने पूरा प्योर धान गछ धान बणी माने ए सब आपण देखिया को पाइबे पूरा गाँ रो मजा उठेबे एठी Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. चलो आम जाऊँ से गोटे मंदिर अच्छी से मंदिर दर्शन करके पूजा करिया एक्चुअली देवकुंड एवं यही टाइम आम जो पहुँचीचु आम गोटे दुख खबर पाइलु जे देवकुंड बंद अच्छी कि से पाखे गोटे मंदिर अच्छी तो आम जाऊँ से मंदिर में पूजा करिया देखा जाऊ आमको आम केते बाटे जापरछु आम जुआड़े जुआड़े जीवु आपण सहित जाए सो गाइस आमे एबे फॉरेस्ट भीतर एंट्री करूछु देखि पारुछु फॉरेस्ट केते डेंस अछि आ बहुत डर लागुची मु बैक कैमरा करके आपन को देखुछि रोड देखंतु केमतिया कच्चा रोड फॉरेस्ट चलंतु टिके आमे साइंटिस्ट कोठु जानि रखिबा जे एई सीजन रे कोन केमती हुए एटा जदी एबे गोटे टाइगर बाहरिबो टाइगर एक्चुअली बाहर मेन जिनस है जो मैंने पाखापाखि सब एनिमल्स जिते भी वाइल्ड एनिमल्स था कि जो आम कहते वाइल्ड कैट्स तो तांकर ब्रीडिंग सीजन थाए जिते आमर माने वर्षा टाइम से मनसून पखे पाखे टाइम तो सही टाइम एक्चुअली डिस्टर्ब करने कथा नुह जेहेतु यहाँ गोटे रिजर्व फॉरेस्ट शिमलीपाल बाघर स्पेशली तो सहीटा से ब्रीडिंग टाइम लोक डिस्टर्ब न करूँ से रिजर्व फॉरेस्ट को बंद रख दे एबे एक्चुअली कौन मैंने जस्ट आफ्टर मनसून टाइम था ना तो ये ब्रीडिंग सीजन खत्म हो जाए तो कौन जे टे मैंने आक्रात्मक था आकार कौन एटा कौन आक्रात्मक था जो सहीटा कमी जाए इंटेरियर्स को पलैथे मैंने पाख मैंने चारिआडे जंगल न
कारण ब्रीडिंग टाइम रे से मेट खोजा चक्कर बहुत जगह बुलती ना तो सेटा पीपुल को लाइफ को भी रिस्क आउे आम प्राइवेसी को भी हैम्पर करुचे तो से टाइम रे रिजर्व फॉरेस्ट बंद हो जाए तो गोटे डेट तो फिक्स हम ना गोटे मंथ पर तो से 1 तारिख को शिमिलीपाल पूरा जनरल पब्लिक अच्छी एवं चलते आग को जा देवकुंड पहुँचिकी मुझे सहित देखा गाइज एक्चुअली एबेठू ना पानी रो साउंड शुभिला माने वाटरफॉल रो साउंड शुभुची तो आम जिते जंगल रो इंटेरियर को जाऊँ से तो ठंडा लगी लगी जाऊँगी गोटे मस्त लगुच जो पानी रो साउंड और चारिपटे खाली गछ जहाँ आम दिन में आसुचे पुणी आम बैक आसुचु ना आम मैंने भावुली कि जब आम संध्या टी जाता जेन्युइनली डर लगी था तो आउ अल्प बाट अच्छी जेहेतु पानी रो साउंड आमको पूरा शुभिला आम आउ 3-4 मिनिट तो गाइस आम मैंने फाइनाली पहुँची गलु आसिकी देवकुंड रास्तार आम जी जाए गाड़ी आसपार से पॉइंट जाए पहुँच जाइए जस्ट आम सामने है देवकुंड और एत सुंदर वाला पानी रो साउंड आसुची बढ़िया लगुच अलग प्रकार लगुच ना 360 डिग्री व्यू देखै दियो चारिआडे खाली जंगल जंगल सहीटा है देवकुंड ये रास्ता जो ग्लाम जाऊँच तो चलतु जीवाना पचे ग्लाम केन लगुच फर्स्ट ऑफ ऑल तो बहुत बढ़िया लगुच आउ मत जमती लगुच मु जंगल भितर ट्रेकिंग करुची नेशनल ज्योग्राफी चैनल रे जमती थाए से बढ़िया लगुच वाओ ग्लाम गाइस गोटे बढ़िया अनोखा जिनस देखा पाइलु देखु पत्थर केमती माछ कुंभीर कईछ गेंडा बहुत सुंदर सुंदर कारुकार्य जंगल भितर भी एमतिया जिनस देखा मिल आम भाभी नथिलु आम आगे किसी लोक जाऊँगी तो से मत टे साहस मिलला ना मत टे कुंचम कुंचम डर लगुला very close to our destination आउ से जो पानी रो शब्द पक्षी मानकर ची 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 आवाज एडी एडी देखा गलानी ऑलरेडी वाटर
एटा गोटे छोट ब्रिज टे माने तुमको लगे कि तुम जमी नेचर्स लैब को आसीच बहुत सुंदर माने मो बारिपदा कि मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट है गोटे प्रकृतिर कोड़ सहित समान। एबे आमे जाउछु से जो मंदिर माँ को ठाकुरानी मंदिर अच्छी आम देवकुंड फास्ट व्यू आपण मानक देखा धीरे धीरे आस तो फाइनली आमे फास्ट व्यू देखिकी पूरा उत्फुल्लित हो गलु पूरा मन गार्डन गार्डन हो गला। तो गाइस आमे एबे देखेबा को चाहूँ आपन को बारिपदार देवकुंड। केन लगुच माने आई कैंट एक्सप्रेस मु जानी नहीं कैमरा कैप्चर करि पारुची कि नहीं बट नेकेड आई रे ता व्यू माने एक्चुअली नेचर इज एते ब्यूटीफुल बस माने पहाड़ भितर जो पानी आसी ऊपर गछ ता शेड ओ गॉड बहुत ही सुंदर माने पूरा लिटरली आवेजम। ग्लैम हाँ वाड़े आमे एबे मंदिर जाउछु उपरकू सेठी देवकुंड वाटरफॉल देखिके आसिलु गाइस आपण पूरा टाइम नेकी आसीबे आ एटा ओर्थ वाचिंग माने आपण एठी जंगल रो मजा नै परिबे नेचर रो मजा नै परिबे पहाड़ देखिबे भगवान को दर्शन करिवे सीरियसली मो पई तो एटा 10 आउट ऑफ 10 एंड व्हाट अबाउट यू मो पई भी आउ तार वाटरफॉल एते सुंदर आ एते कूल एंड काम एक्चुअली आपको बेसी भिड़ मिलबनी कि किछि नहीं बहुत सफा सुतरा और एते सुंदर आउ लगी ता सहित से जो पक्षी माने जो ची ची राबुचंदे सेइडा गोटे माने एक्चुअल लागो जे पूरा नेचर माने पूरा रियल नेचर जोठी कि तमे पूरा सेठी पळे आस आराम से चलो बहुत सारा पहाड़ अच्छी मत पुणी कहीं जानी कपिलास कथा मन पड़गला पहाड़ अच्छी माइल्स टू गो। थकीगला मतलब जेटा 1300 पाउंड भी अधिक माने आम तलू वाटरफॉल जी हाइट देखुले आमको लिटराली से हाइट जावाक पड़ो ठाकुर पाखक कारण ठाकुर पाद तलू ही पानीटा बाहर ओ गड मोर बड़ पानी
टिके थक्का मार जाओ तापर जीव बेबी मंदिर केते बाट मंदिर आमको ओह्लैबार अच्छे तौक मु भावुँ जब एत तौक ओह्लैबार होता तो एत उच्चा क्या चढ़ेले आ केते दूर बस ये सामने देखा हाँ ये पताका देखा चलो Glam, how was the experience? एक्सपीरियंस वाज रियली गुड भितर जो माँ मंदिर था से जो नना आमर पूजा कले बहुत भलसे पूजा कले बहुत टाइम नहीं कि पूजा कले बहुत भल लगे आम ऊपर को आसला ही जानिलु जे ये जगार ना देवकुंड कहीं कहबी कारण माँ को मंदिर पछपटे गोटे कुंड शेप्र हो तो से सेप्रे आग सब पानी पड़ुची तापर से कुंडर पानी झड़ुची माने से जो वाटरफॉल होगी तौक पड़ुची पहाड़ खसुची तो से देवंकर कुंड तो गाइज आम सीताकुंड जावा बाटर टाइम हो जाता एक्चुअली 2टा 9 हो गला तो लंच करवा टाइम हो गला तो बाटर गोटे देखिलु होटेल तो से रही जाइए खावाई मेल मगे देचु तो आम खाई पुणी जल्दी जल्दी बाहर शीत दिन ना दिन छोट तो जल्दी अंधार हो तो चलते जल्दी जल्दी खाई ना पुणी सीताकुंड बुले यात्रा करवा Ya vi que estás aquí, tan cerquita de mí, y me hacía falta, porque la última